हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ जिसको हम बोलते हैं पॉस्चरल मिसअलाइनमेंट। पॉस्चरल मिसअलाइनमेंट क्या होता है? पॉस्चर एक हमारी बॉडी का जो एक बैलेंसिंग सिस्टम है उसको हम पॉस्चर कहते हैं। जैसे हमारी बॉडी, अगर हमारा पॉस्चर राइट है, करेक्ट है तो हमारी बॉडी बैलेंस रहती है। ये पॉस्चरल मिसअलाइनमेंट जो है या पॉस्चरल प्रॉब्लम जो है, ये कई सारे केसेस में जो पॉस्चर प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा, जिनका आज की डेट में जो लोग हैं हमारे, जो आईटी में जो लोग हमारे काम करते हैं, जो लोग ज़्यादा कंप्यूटर यूज़ करते हैं, उन लोगों को कहीं ना कहीं पॉस्चर के बहुत सारे इश्यूज होते हैं। पहले ये पॉस्चर प्रॉब्लम जो थी ये एक ओल्ड एज में होती थी। जैसे आपने देखा होगा, अगर आपको याद हो, आपके ग्रैंडफादर या फादर जो लोग झुक के चलने लगे थे या जो झुक के चलते थे, या जिनकी बैक में पेन रहता था या जिनका थोड़ा सा एक साइड कर्व टेढ़ा हो गया था, जिसको हम स्क्लेरोसिस बोलते हैं, तो जो हमारी बॉडी का नेचुरल पॉस्चर है वो बहुत ही बैलेंस पॉस्चर है। हमारी बॉडी का जो बायोमैकेनिज्म सिस्टम है, बायोमैकेनिक्स बहुत ज़्यादा हाई है, और बॉडी जब पूरी इक्वली बैलेंस्ड होती है तो सारा वेट डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल होता है, मसल्स के ऊपर लोडिंग, सॉफ्ट टिश्यूज के ऊपर लोडिंग जो इक्वल होती है। कहीं ना कहीं अगर हमारा बॉडी का बैलेंस ठीक नहीं है तो जो हमारे टिश्यूज हैं, जो हमारे मसल्स हैं, वो भी इम्बैलेंस होते हैं। साथ में वन साइडेड टिश्यूज ज़्यादा वेट लेते हैं, दूसरे साइड के टिश्यूज कम वेट लेते हैं, एक साइड के मसल्स ओवर स्ट्रेच रहते हैं, दूसरी साइड के मसल्स ओवरलोडेड रहते हैं। इन सब चीज़ों की वजह से जो हमारे मसल्स फाइबर है उसमें एडिशंस पैदा होने लगते हैं, मसल्स पैदा होने लगता है, एक साइड के मसल्स वीक हो जाते हैं, दूसरी साइड के मसल्स भी ओवरवर्क हो जाते हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से मैकेनिकल पेन्स होते हैं। जब ये मैकेनिकल पेन्स स्टार्ट होते हैं तो बहुत टाइम तक पेशेंट्स को समझ ही नहीं आता है, हम लोगों को समझ नहीं आता कि पेन क्यों हो रहा है, क्योंकि हम इंटरनली अपने को बहुत फिट फील करते हैं, बट जो हमारा बॉडी का जो पॉस्चर है वो हमें पेन, कहीं ना कहीं स्टिफनेस, नेकिंग पेन बनी रहती है हमारे बैक में और नेक में। तो जब सर्वाइकल प्रॉब्लम होती है तो कहीं ना कहीं मिसअलाइनमेंट्स की वजह से जब हमारा नेक जो है उसका कर्व, जब हम ज़्यादा आगे बेंड करके रखते हैं नेक को, तो ये जो हमारे वर्टिब्रास हैं, जो नेचुरल कर्व है वो कम होता रहता है। जब ये कर्व कम होता है तो इसको हम कहते हैं रिडक्शंस ऑफ सर्वाइकल नॉर्मल कर्व। तो जब सर्वाइकल कर्व रिड्यूस हो जाता है तो उसको जो साथ साथ मसल्स हैं, उसके सॉफ्ट टिश्यूज हैं जो इसमें अटैच होते हैं, वो मसल्स ओवर स्ट्रेच रहते हैं। ओवर स्ट्रेच रहने की वजह से उसमें मसल्स में टाइटनेस, स्टिफनेस की बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है। ज़्यादातर लोग हमारे पास कंप्लेन लेके आते हैं कि नेक में टाइटनेस रहती है, स्टिफनेस रहती है। तो क्योंकि वो लोग ज़्यादा हेड झुका के बहुत ज़्यादा देर कंप्यूटर पे काम करते रहते हैं। मोबाइल फ़ोन एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आज की इंडस्ट्री में या नॉर्मल वे में भी। जो लोग काम नहीं भी करते हैं कंप्यूटर पे, जो लोग घर पे रहते हैं, हाउस वाइफ्स हैं, या जिन लोगों का काम कोई आईटी वाला नहीं, वो भी इतना ज़्यादा मोबाइल के एडिक्ट हो गए हैं कि मोबाइल, या बच्चे हैं हमारे घर में, वो हर वक्त मोबाइल नीचे झुका के सब देखते रहते हैं, जिसकी वजह से इसका सर्वाइकल का जो कर्व है, जो लॉर्डोसिस है हमारा, वो कम होता जाता है, और आगे झुकाने की वजह से इसकी बैलेंसिंग खराब होती है, मसल्स ओवर स्ट्रेच होते हैं, मसल्स में ज़्यादा स्ट्रेच रहने की वजह से मसल्स में स्पैज़म, स्वेलिंग, इन्फ्लेमेशन और जो इसमें पेन है वो डेवलप हो जाता है। क्योंकि नॉर्मली जब हमारा पॉस्चर खराब होना शुरू होता है तो इनिशियली हमको कुछ पता नहीं चलता। बहुत सारे लोगों को तो पता नहीं चलता कि उनका पॉस्चर खराब है। उनके फ्रेंड्स बोलते हैं कि यार तेरा कंधा ऊपर रहता है, कंधा नीचे रहता है, या तू एक तरफ टेढ़ा होकर चलता है, या कभी कभी वो अपनी जब ग्रुप फोटोग्राफ देखते हैं तो वो देखते हैं उनकी गर्दन टेढ़ी है। ऐसे कई लोग हमें कंप्लेंट्स करते हैं कि मुझे जब अपनी फोटोग्राफ देखी तब मुझे लगा कि मेरी नेक एक तरफ टेढ़ी रहती है। सारी चीजें अपनी जगह बिकॉज ऑफ द पॉस्चरल मिसअलाइनमेंट की वजह से होती है, अगर आपका पॉस्चर ठीक नहीं है। तो मैं बताऊंगा आपको, इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैं एक पॉस्चर इम्बैलेंस का पेशेंट भी दूंगा आपको, और उस पेशेंट को दिखा के मैं उसका ट्रीटमेंट भी करूंगा। वीडियो को आप पूरा देखिए, और वीडियो को अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज इसको लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, हमारा बेल बटन दबाइएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करा करिए, क्योंकि शेयर करने से जो वीडियो आप शेयर करते हैं, हो सकता है कि आपको उस वीडियो में जो हम बता रहे हैं, हो सकता है वो आपको प्रॉब्लम हो। अगर आपको नहीं भी है तो हो सकता है आपके किसी फैमिली फ्रेंड्स को प्रॉब्लम हो, या आपके किसी और जानने वाले को प्रॉब्लम हो। अगर किसी को प्रॉब्लम नहीं भी है तो आपकी वीडियो शेयर करने से हो सकता है वीडियो ऐसी जगह पहुंचे कि जो कोई इस प्रॉब्लम से, जो इस प्रॉब्लम में इन्वॉल्व है, जिसको इस प्रॉब्लम की वजह से बहुत तकलीफ है, बहुत दर्द है, और उसका आपकी वजह से, आपके वीडियो शेयर करने की वजह से आप उसके दर्द का हिस्सा बने और आपकी वजह से उसका दर्द दूर हो सके। तो सबसे पहले तो, और मैं लास्ट में ये भी बताऊंगा कि आपका राइट पोस्चर क्या होना चाहिए, आपको कैसे बैठना चाहिए। तो सबसे पहले जो लोग आईटी में वर्क करते हैं, या जिन लोगों का बैठने का सिटिंग जॉब ज़्यादा है, उन लोगों का पोस्चर सबसे पहले जो है वो खराब होना शुरू होता है। क्योंकि अगर जो कोई एक्सरसाइज नहीं करता है तो वो सबसे ज़्यादा प्रोन होते हैं
उनके पॉस्चर सबसे पहले खराब होते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज आप नहीं करते हैं, आपके मसल्स बहुत ज़्यादा वीक होते चले जाते हैं। वीक मसल्स की वजह से आप जब जिस तरीके से बैठते हैं अपने टेबल पे टेढ़ा होके या पीछे होके, वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपके मसल्स को ओवर स्ट्रेच करती हैं, मसल्स की बैलेंसिंग खराब होती है, पॉस्चर आपका टिल्ट होता है, उसके बाद आपको दर्दें शुरू होती हैं। जब आपको दर्दें शुरू होने लगती हैं फिर आप डॉक्टर के पास जाते हैं। तो जो इसमें काफ़ी जो मेजर इम्बैलेंसिंग होती है, जो कर्व खराब होते हैं, जिसको हम काइफोसिस बोलते हैं, स्क्लेरोसिस बोलते हैं, लॉर्डोसिस बोलते हैं, लॉस ऑफ लंबर कर्व बोलते हैं, वो सारी चीज़ें हम एक्सरे में भी देख सकते हैं। एक्सरे में भी आपका पोस्चर अगर खराब है तो वो दिखाई देता है। और कभी कभी बहुत माइल्ड इम्बैलेंस होता है, बहुत ही माइल्ड मिसअलाइनमेंट होता है, जो एक्सरे में भी रूल्ड आउट नहीं होता है। तो उसको बहुत सारे हमारे जो पेशेंट हैं वो हमारे पास आते हैं, कहते हैं जी हमने एक्सरे भी करा लिया, हमने MRI भी करा लिया, मगर कुछ उसमें निकल के नहीं आया है, सब ठीक दिखाई दे रहा है, फिर भी हमारा दर्द नहीं जा रहा, हमें सालों से दर्द है, 2 साल से दर्द है, 3 साल से दर्द है, और हमारे दर्द का कुछ इलाज नहीं हो पा रहा, हम जबकि एक्सरसाइज भी करते हैं। अच्छी बात है आप एक्सरसाइज करते हैं, मगर मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा कि एक मिसाल दूंगा आपको। अगर आपकी गाड़ी बहुत ही अच्छी है, आपका इंजन पूरा फर्स्ट क्लास है, लेकिन अगर आपकी गाड़ी का अलाइनमेंट आउट है, तो आप कितनी भी आपकी गाड़ी अच्छी हो, लेकिन वो गाड़ी आपकी वन साइड पुल होएगी, वो गाड़ी एक तरफ भागेगी और एक साइड से उसका टायर घिसना शुरू हो जाएगा। तो इसीलिए अगर आप बहुत हेल्दी भी हैं, आपके सारे ऑर्गन्स फिट हैं, लेकिन आपकी बॉडी का अलाइनमेंट ठीक नहीं है, उसके बाद अगर आपने एक्सरसाइज करनी शुरू करी है, चाहे आप कितनी भी एक्सरसाइज कर रहे हैं, वेट बेयरिंग ट्रेनिंग कर रहे हैं या किसी भी फॉर्म की एक्सरसाइज कर रहे हैं, लेकिन उसका बेनिफिट आपको पूरी तरह नहीं होगा, क्योंकि आपकी बॉडी ही अलाइन नहीं है। बॉडी अलाइन नहीं है, आप एक्सरसाइज करे जा रहे हैं, आपके मसल्स हैं वो और ज्यादा इम्बैलेंस होते चले जाएंगे। तो इसको सबसे पहले समझना चाहिए कि जब आपको लगे कि आपको दर्द है और दर्द का कोई रीजन किसी को समझ नहीं आ रहा है, तो उसको सबसे पहले आप अपने किसी भी डॉक्टर को आप दिखाइए, आप उसको जांच कराइए। अगर आपको पॉस्चर इश्यूज है तो आप अपना एक स्पाइनल एडजस्टमेंट कराइए किसी कैरोप्रैक्टर से, और उस स्पाइनल एडजस्टमेंट होने के बाद आपकी बॉडी जब बैलेंस हो जाएगी, तो बैलेंस होने के बाद आपकी जो भी आप एक्सरसाइज करेंगे वो एक्सरसाइज आपको ज़्यादा सूट करेगी, उस हेल्थ एक्सरसाइज का आपको बेनिफिट भी मिलेगा। विदाउट बैलेंसिंग द स्पाइन, इम्बैलेंस बॉडी में अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो वो आपको नुकसान करती है और आपके दर्द को कहीं ना कहीं और बढ़ा देती है, क्योंकि इसमें जो सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशंस हैं, पॉस्चर खराब होने की वजह से जो सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशंस हैं, उसमें क्या होता है कि जब हमारी बॉडी एक साइड टिल्ट होना शुरू हो जाती है, एक साइड झुकती जाती है, तो एक साइड का स्ट्रक्चर है वो दबता जाता है। जो आपकी स्पाइन है, जिसके स्पाइन के वर्टिब्रा हैं, सपोज अगर वो एक साइड से दबना शुरू करेंगे, एक साइड लोड ज़्यादा पड़ेगा, तो जो हमारे इसके बीच में डिस्क होती है, वो डिस्क ओवरलोडेड होती है वन साइड से, और दूसरी साइड के जो टिश्यूज हैं डिस्क के वो रप्चर्ड हो जाते हैं, और डिस्क का जो निकलियस पल्पोजस है, जेल है, वो बाहर आ जाता है, बल्जिंग कर जाता है, और बल्जिंग करने के बाद वो जो नर्व रूट है, नर्व रूट को कंप्रेस करता है। तो आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोगों को डिस्क की प्रॉब्लम है, उनको डिस्क हर्निएशन है, उनको डिस्क बल्ज है। ये सारे सेकेंडरी रीजंस होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम जब हम देखते हैं पेशेंट को, दे कम टू अस, डिस्क प्रॉब्लम्स और डिस्क बल्जिंग इज मोस्ट ऑफ द टाइम 90% केसेस आर द सेकेंडरी इशू। द प्राइमरी इशू इज योर पोस्चरल मिसअलाइनमेंट। व्हेन योर पोस्चर इज नॉट राइट, योर वेट बेयरिंग इज नॉट राइट, तब जाके आपको इस तरीके के इश्यूज स्टार्ट होते हैं। और एक बहुत छोटी सी प्रॉब्लम जो कि इनिशियली सेटल्ड हो सकती है, जो पोस्चर प्रॉब्लम है, वो आपको कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेशन दे सकती है, जिसकी वजह से आपको आगे जाके काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। हमारे पास काफ़ी लोग आते हैं ऐसे जिन्होंने बहुत अच्छी, जो स्टडी में बहुत अच्छे थे, जिन्होंने बहुत अच्छी स्टडी करने के बाद एक बहुत ही हाई पोस्ट पे, बहुत ही क्वालिफाइड लोग हैं, बहुत ही हमारे जो कॉर्पोरेट्स में काफ़ी अच्छी पोस्ट्स पे हैं, CEO हैं कॉर्पोरेट में, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में काफ़ी अच्छी पोस्ट पे हैं, और उन्होंने इतनी मेहनत करी थी पीछे, वो मेहनत करने के बाद, इतनी मेहनत करने के बाद जब वो ऊपर आए और आज जब लाइफ में उन्हें एक स्टेटस मिला, आज उन्हें जो पोजीशन मिली, तब कहीं ना कहीं बैक और नेक और स्पाइन की प्रॉब्लम की वजह से वो इतना परेशान है, वो मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं कि वो अपना आउटपुट नहीं दे पाते। इतना ज़्यादा उनके अंदर टैलेंट है, इतना ज़्यादा वो इंटेलिजेंट हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो उनको कांस्टेंट बैक में, नेक में जो पेन रहता है, जो इश्यूज है, उसकी वजह से कंसंट्रेशन लेवल है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। जो पेन है वो किसी भी चीज़ में कंसंट्रेट नहीं देता है। तो आप भी अगर इस तरीके की तैयारी कर रहे हैं, आप अगर किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग जो 12-12, 13-13, 14-14 घंटे पढ़ते हैं, इतना पढ़ने के बाद जब आप क्वालिफाई करते हैं किसी अच्छी पोस्ट के लिए या कोई कंपटीशन आप निकालते हैं, तो उसके बाद कहीं ऐसा ना हो, जैसे हमने कई बार देखा है कि हमारे जो पेशेंट हैं उनको स्पाइन की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा होती है कि बाद में उस जॉब को वो ले नहीं पाते या उस जॉब को कर नहीं पाते।
तो अपने पोस्चर का ध्यान रखिए। और पोस्चर का ध्यान रखने के लिए सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि जब भी आप बैठें, आप सीधा बैठें, स्ट्रेट बैठें। कभी भी आप स्लाउच करके चेयर पे आधा लेटने के वाली जो पोजीशन होती है वो ना करें, या बहुत ज़्यादा ऐसे झुक के काम ना करें। जो हमारा कंप्यूटर है वो एक आई लेवल पे होना चाहिए। आप जब बैठेंगे तो आपका चेस्ट आउट होना चाहिए और आपकी जो हेड है वो स्टडी होना चाहिए और स्क्रीन हमारा आई लेवल पे होना चाहिए। बहुत सारे लोग लैपटॉप पे काम करते हैं, तो लैपटॉप पे आप मैं एडवाइस करूंगा कि घर में लेट के बेड से कभी भी काम ना करें। बेड पे चौकड़ी मार के बैठना, लैपटॉप पे काम करना या आधा लेट के लैप्स पे रख के लैपटॉप से काम करना, ये बहुत ही गलत है। इसकी वजह से काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस होती है, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों को दर्दें और पोस्चर खराब होता है। जब भी आप अपने लैपटॉप पे काम करें, वर्क फ्रॉम होम, जैसे आजकल बहुत सारे लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो एक प्रॉपर अपना वर्क प्लेस बनाइए। वर्क प्लेस पे जहाँ पर आपके पास प्रॉपर एक स्टडी टेबल हो, या अगर स्टडी टेबल नहीं है, कंप्यूटर आपने रखना है, तो आप डाइनिंग टेबल पे भी बैठ सकते हैं जिसकी हाइट थोड़ी ऊंची हो और आपका जो लैपटॉप है या आपका कंप्यूटर है वो कहीं ना कहीं आपके आई लेवल पे हो, आपका स्क्रीन। और अगर आप लैपटॉप पे काम कर रहे हो तो आप थोड़ा सा बुक्स वगैरह रख सकते हैं, उसके ऊपर उसकी हाइट बढ़ा सकते हैं लैपटॉप की। लैपटॉप पे अगर उसकी हाइट बढ़ाई है आपने, तो एक साथ में एक्स्ट्रा कीपैड लेके उसके साथ अटैच कर लें, ताकि जो आपकी एल्बोज हैं वो एल्बो आपकी हमेशा रेस्टेड रहें आपकी जो डेस्क है उसके ऊपर। एल्बो कभी ऐसे उठा के काम नहीं करना है, ऐसे झुक के काम नहीं करना है। इससे ये मसल्स इतने ज़्यादा टायर हो जाते हैं, इतना ज़्यादा स्टिफ हो जाते हैं कि बाद में आपको ये मसल्स में स्टिफनेस आने लगती है, पेन शुरू हो जाता है। तो जब भी आप काम करते हैं, आपके जो एल्बो हैं, एल्बो आपके सपोर्टेड रहें डेस्क के ऊपर, उसके बाद आप सीधा बैठ के काम। तो ये कुछ बातें हैं जो पोस्चर को लेके मैंने आपको बताई। पोस्चर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका ख्याल रखिए। पोस्चर अगर आपका ख़राब है तो आपको आगे जाके बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ेगा। अगर ऑलरेडी आप सफ़र कर रहे हैं पोस्चर प्रॉब्लम से और आपको दर्द रहती है नेक में या बैक में या अपर बैक में, तो प्लीज़ हमारे पास आइए या किसी भी डॉक्टर के पास जाके अपना ट्रीटमेंट कराइए। मैं आपको दिखाऊंगा कि हम पोस्चर एक पेशेंट पे कि पोस्चर हमारा कैसे ख़राब होता है और उसको हम कैसे करेक्ट करते हैं। You can see the dorsal kyphosis is there and lumbar lordotic posture is increased. So there is more increase of dorsal kyphosis and increase of lumbar lordosis. Just look up, bend backward, turn, go down, pain is here. Yes. And both calf. Yeah. A very little, you can see. Okay. But Yeah, that's good. yes, right leg is a little longer and left is bit shorter. Loose. Loose. This adjustment to reduce the lumbar lordosis. Just relax your head, relax, loose, loose. Yes, loose, relax, loose. Take a side turn to my side, turn.
इधर घूम जाओ, स्ट्रेट, यस, रिलैक्स रिलैक्स, लूज, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, आउट, turn to the side, yeah. Bend, relax, relax, forward, relax, relax your back, yes, breathe in, breathe in, breathe out, in, out, yes, straight, yes, come this side, cross your hands, keep it to the back, yes, this is leg straight, yes, relax your head. For the high kyphotic curve, this is a very good adjustment to reduce the kyphosis, yes, relax, total relax, breathe in, breathe out, okay, yeah, breathe in, yeah, breathe in, breathe out, yes, yes, breathe, yeah, breathe in, breathe out, yes. Yes, sit down. Come here. Loose. Relax. Loose, loose. Loose, loose. Relax. Loose. Any pain?